सोचो, ट्रेन पूरी रफ्तार में चल रही है और अचानक इंजन में तेज अलार्म बजने लगता है। ये कोई आम दुर्घटना नहीं है, ये लोको पायलट की सतर्कता जांचने वाला सिस्टम है। अगर कुछ सेकंड तक कोई प्रतिक्रिया नहीं मिलती तो वीसीडी खुद ब खुद इमरजेंसी ब्रेक लगा देता है। हवा का दबाव गिरते ही हजारों टन वजन वाली ट्रेन कुछ ही देर में पूरी तरह रुक जाती है।